अंग्रेज लोगों ने बड़े नाम गढ़ दिए हैं। एक होता है हेलीकॉप्टर पेरेंटिंग, कि हेलीकॉप्टर के पंखों की तरह बच्चे के ऊपर मंडराते रहना। बच्चा अपने कमरे में फ़ोन देख रहा है, मम्मी बीच में अचानक घुसेगी कि फ़ोन में क्या देख रहे हो। ये हेलीकॉप्टर पेरेंटिंग का एक उसूल ये होता है। जाओ तुम लोग अंदर बैठो। या हर चीज़ में बहुत पैम्पर करना, प्रोटेक्ट करना। वो नहीं हमारा। कहीं शॉप पे भी गई तो हर 10 सेकंड में फ़ोन करना, बेटा ठीक हो, शॉप पे कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है। इसको क्या बोलते हैं? ये हेलीकॉप्टर पेरेंटिंग। ठीक। एक नेग्लेक्टफुल होती है कि ध्यान ही मत दो यार, ठीक है। इनके बीच में एक होती है जो मुझे आइडिया लगती है, उसको बोलते हैं लाइट हाउस पेरेंटिंग। इस समुद्र के बीच में एक लाइट हाउस होता है, वो लाइट दिखा रहा है, जहाज देख रहे हैं, उसके साथ जहाज चल रहे हैं। जजमेंट नहीं कर रहा लाइट हाउस, केवल बता रहा है कि रास्ता इधर है, चलना तुम्हें है भाई।